घर में तोते, कबूतर या कोई और परिंदे पाले हैं तो इग्नोर न करना। बेनो मेडिकल कॉलेज के प्रोफेसर डॉक्टर कीसर अकबाल ने चंद दिन पहले पोस्ट किया कि उनकी ओपीडी में 30 साल मरीजा लाई गई जिसे 1 साल से खांसी और सांस की तकलीफ चल रही थी। जब एक्सरे किया गया तो इंकिशाफ हुआ कि उसके फेफड़े खुश्क हो चुके हैं। सवाल करने पर मालूम हुआ कि 5 साल से उसके घर तोते और कबूतर मौजूद हैं और कुछ उर्सा से उसकी खांसी नहीं जा रही। डॉक्टर साहब के मुताबिक इस मरीजा ने आने में देर कर दी थी। आज की बीमारी खतरनाक शक्ल अख्तियार कर चुकी थी और उसके फेफड़े बचाना अब नामुमकिन था। इसीलिए जिनके घर परिंदे हों और उनको मुसलसल खांसी या सांस की तकलीफ हो तो फौरी पल्मोनोलॉजिस्ट से रुजू करें और ये पैगाम सिद्का समझकर आगे भी फैलाएं।